अगर तुमसे कोई बोलता है ना कि तुम अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे, तो उसका जवाब अपनी जबान से कभी मत देना, बल्कि अपना सारा फोकस अपने काम पर लगा, अपने आप को बेहतर बनाने में लगा। उसके बाद तुझे जवाब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि तेरा काम जवाब देगा, और ऐसा जवाब देगा ना कि उसकी गूंज पूरी उम्र उनके कानों में गूंजेगी।